Hello friends, welcome to my channel Amazing Aarlin. फ्रेंड्स, अगर हम चैनल पे पहली बार आए हो तो मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। और फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक कर दीजिए और ये वीडियो थोड़ी देर के बाद मत जाना, एंड तक जरूर देखना। सो फ्रेंड्स, आज हम टॉय स्लाइम अनबॉक्स करने वाले हैं। और फ्रेंड्स, ये मेरी अब तक की फर्स्ट स्लाइम होगी। और फ्रेंड्स, जब मैं उसको लेंगी हाथ में तो वो कितनी ज़्यादा स्क्विची और स्ट्रेचेबल होगी। मैं तो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। अगर आप भी एक्साइटेड हो जल्दी से लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। सो अब हम टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, देखो मेरी टॉय स्लाइम, और मैंने ये अमेज़न से बाय किया हुआ है। और फ्रेंड्स, इसके अंदर टोटल 6 स्लाइम्स है और ये 3 इयर्स अब बच्चों के लिए है। और फ्रेंड्स, ये मेड इन इंडिया है। तो चलो फ्रेंड्स, हम इसको ओपन करते हैं और हमारी स्लाइम्स देखते हैं। वाव! फ्रेंड्स, ये पिंक कलर की स्लाइम है और ये ग्रीन कलर की है। चलो और भी देखते हैं। वाव फ्रेंड्स, ये व्हाइट कलर की स्लाइम है और वाव येलो कलर की स्लाइम, और 2 है ब्लू कलर की स्लाइम। ये लास्ट है रेड कलर की स्लाइम। वाव फ्रेंड्स, ये टोटल 6 स्लाइम्स है। वाव वाव फ्रेंड्स, कलर्स तो देखो कितने ज्यादा ब्यूटीफुल है। तो चलो फ्रेंड्स, अब हम हमारी स्लाइम्स निकालते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम रेड कलर की स्लाइम निकालेंगे। वाव फ्रेंड्स, ये कितना ज्यादा सॉफ्ट है। चलो निकालते हैं। फ्रेंड्स, ये तो निकल ही नहीं रहा। चलो हाथ से निकालते हैं। वाव फ्रेंड्स, कितना ज्यादा स्क्विशी है। वाव फ्रेंड्स, कितना सॉफ्ट है। देखो फ्रेंड्स, ये पूरा का पूरा स्प्रेड हो जा रहा है। देखो अमेजिंग है। वाओ फ्रेंड्स, इसके अंदर तो कितनी अच्छी स्मेल आ रही है। फ्रेंड्स, देखो इसका कलर भी चेंज हो गया। फ्रेंड्स, कितनी सारी स्लाइम है। फ्रेंड्स, हमारी स्लाइम निकल गई। वाओ फ्रेंड्स, ये कितना ज्यादा अमेजिंग है। फ्रेंड्स, ये कितनी ज्यादा स्क्विची है। वाओ, चलो इसको हम स्ट्रेच करते हैं। वाव फ्रेंड्स, देखो कितना सारा स्ट्रेचेबल है। फ्रेंड्स, मेरे पूरे के पूरे हाथ कितने ज्यादा लंबे हो गए। वाव वाव फ्रेंड्स, ये तो देखो फ्रेंड्स, ये स्प्रेड हो रहा है। देखो फ्रेंड्स, कितना ज़्यादा फैल गया। चलो अब मैं मेरा नाम लिखती हूँ। पहले मैं ए लिखती हूँ। ए, अब ये बन गया हमारा ए। सिर्फ अब ये हमारी स्लिपिंग लाइन। देखो फ्रेंड्स, ये पूरा का पूरा फ्लैट हो रहा है। देखो चलो अब हम हमारा नेक्स्ट कलर ओपन करेंगे। अब मैं कौन सा कलर लूं? हाँ चलो, अब ग्रीन लेते हैं। वाव फ्रेंड्स, देखो मेरा ग्रीन कलर। चलिए इसको बाहर निकालते हैं। फ्रेंड्स, मैं ऐसा करूँ तो निकलता ही नहीं है ये। वाव फ्रेंड्स, ये तो एक ही बार में निकल गया। वाव फ्रेंड्स, ये भी बहुत ज्यादा स्क्विशी है। और फ्रेंड्स, इस दोनों में से अलग अलग स्मेल आती है। कितनी अच्छी स्मेल है। चलो अब हम फिर से ए लिखते हैं।
कितना ज्यादा फ्लैट हो गया, देखो फ्रेंड्स, ये फ्लैट होता जा रहा है, होता जा रहा है, होता जा रहा है। फ्रेंड्स चलो अब हम व्हाइट कलर देंगे। फ्रेंड्स इनविजिबल है। वाओ फ्रेंड्स, तो दिख नहीं रहा है मुझे। देखो फ्रेंड्स हमारा व्हाइट कलर, फ्रेंड्स हमारा निकल गया व्हाइट कलर भी। अब हम आग लिखेंगे। फ्रेंड्स ये फ्लैट हो गया। वाह ये छोटा हो रहा है, ये भी फ्रेंड्स ये पूरा टेढ़ा मेढ़ा हो गया। वाओ फ्रेंड्स हमारा आज थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा आ गया, लेकिन कोई बात नहीं। और आज हाफ सर्कल बनाएंगे। फ्रेंड्स हमारा आर हो गया और ये यहाँ से फ्लैट हो गया है। अब हम पिंक कलर लेंगे। वाओ फ्रेंड्स ये कितना सॉफ्ट है। वाओ इसके में से भी अच्छी स्मेल आ रही है। फ्रेंड्स हमारा पिंक कलर निकल गया। देखो फ्रेंड्स ये पूरा भी फ्लैट हो गया था। चलो अब हम एल लिखेंगे। ये आ गई स्टैंडिंग लाइन, स्लीपिंग लाइन। फ्रेंड्स हमारा एल भी रेडी हो गया। अब हम येलो कलर लेंगे। वाओ फ्रेंड्स देखो ना येलो कलर। फ्रेंड्स ये तो एक ही बार में निकल गया। अब हम आई लिखेंगे। फ्रेंड्स मैं ये सब कुछ अब छोटा छोटा बनाऊंगी, नहीं तो फिर ये पूरा पूरा बाहर निकल जाएगा। ये हमारा आई भी बन के रेडी हो चुका है। अब इसको इसे पे रख देते हैं और ब्लू कलर देंगे, मेरा फेवरेट कलर। वाओ फ्रेंड्स ये बहुत ज्यादा स्क्विशी है। वाओ अब हम लिखेंगे एन। फ्रेंड्स ये भी पूरा फ्लैट हो रहा है, देखो। ये हो गया मेरा। अब सिर्फ हमें स्टैंडिंग लाइन चाहिए। फ्रेंड्स हमारी स्पेलिंग रेडी हो गई। AARLIN आर्लिन। फ्रेंड्स ये पूरा फ्लैट हो जा रहा है, देखो तो पूरा फ्लैट हो गया, देखो एल। चलो अब हम ये सारे स्लाइम्स को ले लेते हैं। चलो फ्रेंड्स अब हम स्लाइम से सन बनाते हैं। सन बनाने के लिए हमें चाहिए येलो कलर। बाहर निकालते हैं। ये बन गया हमारा सर्कल। और ये उसकी रेस। फ्रेंड्स हमारा सन बन के रेडी हो चुका है। फ्रेंड्स
कैसे लगा आपको मेरा स्लाइम अनबॉक्सिंग का वीडियो? अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल। अब मैं मिलती हूँ मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। फ्रेंड्स, देखिए फ्लैट हो गया।